जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को मजलिसी और अहमदियों को, को गैर मुस्लिम करार दिया जाए और उन्हें सरकारी अहदों से बरतरफ किया जाए वरना मुल्क में अमन अमान का मसला पैदा किया जाएगा वजी अजम ख्वाजा नाजिमुद्दीन ने इसे सिरे से मुस्रद कर दिया नतीजतन अगला पूरा हफ्ता फसाद हुए जिसके बाद पाकिस्तान की तारीख का पहला मार्शल लॉ लगा इन मुबात के मुस्तरद होने पर अट्ठाईस फरवरी को अहरार ने एक पुरान एहतजाज किया पुलिस ने दर्जनों मुजाहन को गिरफ्तार करके एहतजाज खत्म करवा दिया एक मार्च को मौलाना अख्तर अली खान ने अपने उर्दू अखबार में अहमदी मुखालिफ तहरीक में अपने किरदार पर माफ़ी मांगी नतीजतन एक एहतजाज उनके घर के बाहर शुरू हुआ जिसने पहली दफा पुरतशद रुख अख्तियार किया दिल्ली गेट लाहौर हाई कोर्ट माल रोड और चेरिंग क्रॉस से पुलिस ने मुजाहरीन को गिरफ्तार किया दो मार्च को मस्जिद वजीर खान से दस हजार अफरा का एक मुजाह शुरू हुआ हजूम ने पुलिस पर बल्लों बोतलों और डंडों से हमला किया बदले में पुलिस ने लाठी चार्ज किया फिर पुलिस ने आर्मी से मदद की दरखास्त की लाहौर में दफ़ा एक सौ चवालीस नाफिज कर दी गई जिसके तहत पाँच या पाँच से ज्यादा लोगों के इकट्ठे होने पर पाबंदी लगा दी गई तीन मार्च को फौज ने इलाकों का दौरा शुरू कर दिया दफा एक सौ चवालीस की खिलाफ वर्जी पर मुजाहरीन को गिरफ्तार किया गया एक पुरतशद हजूम ने पुलिस को जख्मी किया बदले में पुलिस ने पहली दफा फायर खोल दिया जिसकी वजह से हालात मजीद खराब हो गए चार मार्च को अहमदियों के खिलाफ तशद को हवा देने के इल्जाम पर मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल अब्दुल सत्तार खान न्याजी के खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट जारी हुआ लेकिन उसने मस्जिद वजीर खान में मुजाहरीन के हजूम में पनाह ले ली लाहौर के बाहर से भी मुजाहरीन के आने का सिलसिला शुरू हो गया पुलिस ने उन पर लाठी चार्ज किया और गैस शेल फेंके एक सौ से ज्यादा अफरा गिरफ्तार हुए सूरत हाल मज़ीद खराब होती गई यहाँ तक के एहरार ने पुलिस पर कुरान को शहीद करने और गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगा दिया सियालकोट में आर्मी के हाथों सैकड़ों मुजाहरीन के कत्ल की अफवाह भी फैलाई गई इस इश्तियाल अंगेज सूरत में डी एस पी फिरदौस शाह मस्जिद वजीर खान में मौजूद अफवाह होने वाले दो अफसरान को छुड़ाने जा रहे थे जब उन्हें दिल्ली गेट के सामने हजूम ने पत्थरों और चाकुओं के वार करके कत्ल कर दिया पुलिस ने दफा एक सौ चवालीस की खिलाफ वर्जी पर कई जगह हजूम पर फायरिंग की रात को कर्फ्यू लगा दिया गया पाँच मार्च को तशद और बदमनी में और इजाफा हुआ एहरारी जत्थों ने लाहौर में अहमदियों पर हमले शुरू किए सबसे पहले एक उस्ताद मंजूर अहमद को कत्ल किया जाता है अहमदी कारोबार को लूटा जाता है सरकारी गाड़ियों और दफातर को आग लगा दी जाती है और लाहौर के मुख्तु कॉलेजों के तलबा भी इन मुजाहरों में शामिल हो जाते हैं छ मार्च को ये लूटमार पंजाब के कई शहरों में फैल गई लाहौर में मोहम्मद शफी बरमवाला जमील अहमद और मिर्ज़ा करीम नामी तीन अहमदी कत्ल हुए दर्जनों अहमदी घर और दुकानें जला दी गईं, तमाम सरकारी दफातर बंद कर दिए गए वर्कर्स ने लाहौर से मुगलपुरा तक रेलवे लाइन बंद कर दी रावलपिंडी में अहमदियों की एक की तारीख का पहला मार्शल लॉ नाफि कर दिया गया जब भी हम किसी फसाद की कहानी सुनते हैं तो यह तौर पर कुछ इस तरह से होती है एक पुरतशद जत्थे ने बदअमनी और इंतशार फैलाया रियासत ने फिर अपने तरीके से जवाब दिया यानी अमन की बहाली के लिए तशद का इस्तेमाल किया लेकिन अक्सर कहानी इससे कहीं ज्यादा गुंजलिक होती है उन्नीस सौ तिरपन के फसाद में जो तशद हुआ वो बहुत से इकदाम उठाने और ना उठाने का नतीजा था जिनके कई फौरी और देर देरपा असर हुए पहला तो वो जिसमानी तशद है जो अहरार की जानब से अहमदियों पर किया गया और फिर रियासत के खिलाफ जब उसने एहरार के मुतालबात को मुस्तरद कर दिया फिर बदले में रियासत की जानिब से किया जाने वाला तशद है जिसकी वजह से पाँच सौ के करीब लोग हलाक हुए मार्शल लॉ लगा और शहरीों के आइनी हकूक़ सलब किए गए लेकिन इस कहानी में एक और कस्म का तशद्द भी शामिल है जो तारीखी पुरतशद वाक़ात को देखते हुए सतही तौर पर नज़र नहीं आता ऐसा तशद जो कि जान माल की तबाही तक महदूद नहीं और यह है तस्वुराती तशद जिसने पाकिस्तान में अहमदियों के वजूद की ही नफी की है और ये सोच आज तक बढ़ती जा रही है अहरारी तहरीरों में मुसलसल अहमदियों की तजदील की जाती थी कहा जाता था कि वह बुनियादी इंसानी वक़ार के भी हकदार नहीं उन्हें इस्तेमारी गुमाश्ता जैसे अलकाब दिए जाते रहे कहा गया कि वह ना गसल के लायक हैं ना अहल किताब के कब्रस्तान में दफन होने के लायक बल्कि वह कुत्तों की तरह दफन किए जाने के काबिल हैं अहरारी हमेशा अहमदियों को गद्दार के तौर पर पेश करते थे पहले यहूदी लॉबी के हिस्से के तौर पर मुसलमानों के गद्दार और फिर उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान को तड़वाने में मुलविस उन्नीस सौ तिरानवे में यूसुफ लुधियानवी ने यहाँ तक लिखा कि अहमदियों की खदमात या कामयाबियों का एतराफ़ भी आपको गद्दार बना देता है ये सोच लोगों की इंसानियत को पुरतशद तरीके से अपनी मर्जी के मुताबिक ढालने का अमल है ज़बरदस्ती किसी को अलहदा करने का अमल जिसमें उनको सिर्फ उनके मज़हब की बुनियाद पर शनाख्त करते हुए किसी भी दूसरे इंसानी किरदार के इम्कान को मुस्तरद कर दिया जाता है यूं आहिस्ता आहिस्ता अहरार ने अहमदी लफ्ज़ को कादियानी में तब्दील कर दिया जो कि एक गाली की तरह बन चुका है जैसे इसराइली साम्राज्य की नज़र में फ़लस्तनी अरबी कुत्ते और रवान्डा के हूतू के लिए तो सी हैं इसी तरह पाकिस्तान के अहमदियों को इंसानों से बदतर बना दिया गया जो कि हैं ही वाजबुल कत्ल जिनको सफाई हस्ती से ही मिटा देना चाहिए उन्नीस सौ तिरपन में अहरार के मुालबा को रद्द किया जाना बाहिर तो रियासत की जानब से अपने अहमदी शहरीों की हिफाजत के लिए एक कदम था लेकिन असल में रियासत ने अहरार के अहमदी मुखालफ बयानी के आगे किसी भी मुतबाद बयानी को तश्कील नहीं दिया जिसकी वजह से अहमदी मजीद तशद और नफरत का शिकार होते चले गए रियासत ने न सिर्फ अहमदियों पर थोपे जाने वाले इस तस्वुराती तशद पर कोई जवाब नहीं दिया बल्कि कुछ साल बाद के ये मुतालबात भी मान लिए गए आप देख लें कि अहमदियों का मसला इसी दौर में नवे साल का मसला इसी दौर में इसका फैसला आखिरी फैसला जो कौमी असम्बली ने किया है जो नवे साल से चल रहा था वो इसी वक्त में हुआ अगरचे कादानी और अहमदियों की को मौजूदा हुकूमत के बरसर आने से पहले ही गैर मुस्लिम अकलियत करार दिया जा चुका था लेकिन इस फैसले को अमली शक्ल देने के लिए कोई कानून नहीं बनाया गया दूसरे कई कामों की, की तरह इस कानून की तैयारी और नफाज की शहादत भी अल्लाह त्रम से मौजूदा हाँ के हिस्से में आई है और इस कानून के बैरुन मुल्क, मुल्क बड़े अच्छे असराब हुए और एक फितना जो एक अरसा से हमारी सफों में बोया गया था उसका कला कमा हो चुका है जब रियासत नेहरार के खिलाफ अपनी ताकत इस्तेमाल की उसकी वजह सिर्फ ये बताना था की तशद पर सिर्फ रियासत का हक है माजी के ये वाकयात साबित करते हैं कि इतनी ज़्यादा खून रिजी का आगाज़ हथियारों से नहीं बल्कि अल्फाज से होता है जब रियासत जिसमानी तशद की मुखालफत करे लेकिन तस्वुराती तशद को जायज़ करार दे तो ये शहरीों में खौफ और गुस्सा पैदा करता है जब रियाती इदारे नाराज शहरीों को ताकत से जवाब दें तो शहरी के बारे में रियासत का नज़रिया वाज़ होता है जब हम इंसानों से उनकी सोच और असूलों के मुताबिक ताल्लुक़ क़ायम करने से इनकार करते हैं तो उसके हमारी इजतमाही इंसानियत पर क्या असर होते हैं क्या हम समझ सकते हैं कि यह इनकार खुद एक कस्म का तशद है आज पाकिस्तानी माशरे में शायद अहरार की इतनी मौजूदगी ना हो लेकिन अहमदियों के बारे में उनकी सोच हर तरफ मौजूद है उनका ये इंसानियत मुखालफ बयानिया अब दूसरे फ़िरकों तक भी फैल गया है पाकिस्तानी रियासत हर वक्त गैर रियासती तशद्द को डंडे और इसलिए से कुचलने में तैयार खड़ी नजर आती है लेकिन इस नफरत और बदमनी के बीच बोने में ये खुद भी मुलब है